अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज मैं आपके लिए बनाने लगा हूँ प्राइडर के वाइज़र का वीडियो। ये आप प्राइडर के वाइज़र का वीडियो देख रहे हैं, ये अगली लाइट है। अच्छा, ये जो प्राइडर का वाइज़र है ये अक्सर जो है ना आवाज़ देने लगता है, वाइब्रेशन करता है। इस वाइब्रेशन का हल मैं आज आपको इस वीडियो में बताऊँगा कि इसकी वाइब्रेशन कैसे ख़त्म की जा सकती है। ये जो आप देख रहे हैं ये यहाँ से जो है ना थोड़े से इसके जो है ना वो जो अड़े बनी हुई होती हैं वो घस जाती हैं। ये यहाँ से देख रहे हैं ये अड़े घस जाती हैं, तो ये मैं आपको बताऊंगा कि यहाँ ऐसी क्या चीज़ लगाएंगे तो उससे वाइब्रेशन ख़त्म हो जाएगी, ये फिर आवाज़ नहीं देगा। वरना जब मोटरसाइकिल स्टार्ट करते हैं, बाइक स्टार्ट होती है तो ये आवाज़ बहुत ज़्यादा देता है, वाइब्रेट करता है। तो ये मैं बताने लगा हूँ आप इस पर क्या चीज़ लगाते हैं। देखिए दोस्तों, मैं ये वाइज़र खोलने लगा हूँ। इसकी वीडियो बननी चाहिए। ये देखिए दोस्तों, देखिए दोस्तों, ये अलग से हो गया, ठीक है। अब इस पे हम यहाँ पे जो है ये देख रहे हैं, ये मैंने डबल टेप लगा दिया है, ये देख रहे हैं। ये डबल टेप ऐसे लगा देंगे तो यहाँ से जो है ना घस जाता है, ये चल चल के ना वाइब्रेशन करके ये घस जाती है चीज़। इस वजह से ये यहाँ मैंने डबल टेप लगाई है, इस तरफ भी और इस तरफ भी। ये देखें, ये ऐसे लगेगी। ये देखें दोस्तों, ये यहाँ पे ये डबल टेप लग गई है। तो अब ये इसको हम उसी तरह फिट कर देंगे जिससे ये वाइब्रेशन नहीं करेगा और ये बिल्कुल भी वाइब्रेट नहीं होगा। स्टॉप कर। देखिए दोस्तों, ये अब फिट हो गया। ये देखिए यहाँ जो थोड़ी सी ये रह रही है, हम इसको क्या करेंगे, यहाँ से फाड़ लेंगे इसको या अंदर कर देंगे। ये इसी तरह हम इस पर बोल्ट लगा देंगे इसके। अच्छा, यहाँ भी मैंने देखें डबल टेप लगाई है, ये देखें, ये यहाँ भी डबल टेप लगाई है। ये इससे क्या फ़ायदा होगा कि जो ये यहाँ पे इसकी अड़ी होती हैं, देख रहे हैं, ये जो अड़े हैं ये घस जाती हैं, तो इसके घसने की वजह से ये वाइब्रेट करने लग जाता है। तो मैंने यहाँ भी डबल टेप लगा दी है। तो इससे क्या होगा, ये इससे अगर बाइक स्टार्ट होगी तो ये वाइब्रेट नहीं करेगा, खड़केगा नहीं। देखिए दोस्तों, ये अब मैं फिट करने लगा हूँ। लो गाइस, ये वाइब्रेट नहीं करेगा। ये मैंने वाइज़र ये फिट कर दिया है। ये देखिए, अब ज़रा भी आवाज़ नहीं आएगी। बाइक भी स्टार्ट है लेकिन ये वाइब्रेशन नहीं करेगा। ये देखें दोस्तों, तो आज की वीडियो के लिए बस इतने ही। नेक्स्ट वीडियो के लिए मुझे दे इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।